Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads. हेलो व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का टॉपिक है ज़ुकाम के बारे में। अगर हमारे बर्ड्स को ज़ुकाम लग जाए तो हमें किस तरह पता लगेगा और कौन सी दवाई देकर उसका हल निकाल सकते हैं कि वो ठीक हो जाए। मेरे दोस्त ने मुझे कमेंट्स किया था कि आप मुझे बताएं कि मेरे बर्ड्स को ज़ुकाम लग गया है और मुझे समझ नहीं आ रही है कि मैं कौन सी दवाई दूं या कौन सा सिरप दूं। तो आज के टॉपिक ही इसी चीज़ में ज़ुकाम किस तरह लगते हैं। पहले हम इधर आते हैं। ज़ुकाम इस तरह लगता है कि ये एक एलर्जी है। अचानक कोई ठंडी हवा और गर्म सर्द हो जाए या ठंडी हवा भी लगने से ज़ुकाम हो जाता है, या आप जो रात को जो पानी है वो रात को पड़ा रहता है और सुबह वही पानी बर्ड्स आपके पीते हैं तो उनको ज़ुकाम लग जाता है, चाहे वो कोई सा भी बर्ड्स क्यों ना हो। आपको चाहिए कि आप इनको ठंडी हवाओं से बचाएं और इनका दाना पानी चेक करें। और मेन चीज़ है पानी। अगर आप पानी इनको ठंडा पानी देंगे तो इनको ज़ुकाम के साथ साथ और भी बहुत सारी बीमारियां लग सकती है। तो चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आपने जब इनको ज़ुकाम लग जाए तो क्या आपने देना है। ईज़िली आपने इनको ये एरिनिक देना है। ये एरिनिक सिरप है जो ज़ुकाम के लिए भी बेस्ट है, और अगर इनको टेम्परेचर हो या इनके दर्द हो, कोई भी मसला हो तो ये काम कर सकता है। ये सिरप है और ये इज़िली आपको हर शॉप से मिल जाएगा। ये 120 मिलीलीटर है और इसका रेट भी बहुत ही इतना महंगा नहीं है। फोकस करके आपको दिखाता हूँ, आपको खुद ही पता लग जाएगा इसका रेट क्या है। ये आपको 65 रुपये में मिल जाएगा और ये बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको देगा। अगर आपके बर्ड्स को ज़ुकाम है तो आप इनको ये पिलाएं, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स ठीक ठाक होंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपके सिर्फ बजरी पैरट है या पैरट है, आप किसी भी बर्ड्स को दे सकते हैं, चाहे वो छोटा है चाहे वो बड़ा है। और बनाने का तरीका मैं आपको ईज़िली आपको बता देता हूँ। बनाने का तरीका इस तरह है कि आपने इस तरह करना है, 1 लीटर पानी लेना है, उसमें सिर्फ एक चम्मच आपने डालना है एरिनिक सिरप। ये फोर्थ नहीं लेना, डबल डोज नहीं लेनी, सिर्फ सिंगल लेना है, सादा लेना है। आपने दोबारा मैं आपको बताता हूँ, 1 लीटर पानी में 1 चम्मच, उसको अच्छी तरह हिलाए, शेक करे और अपने बर्ड्स के पानी के बर्तन में पहले आपने इस तरह करना है कि पानी के बर्तन आपने निकाल देने हैं, वो भी 2-3 घंटे के लिए। जब आपके बर्ड्स को काफ़ी प्यास लगी होगी तो आप ये बनाकर इनको दें और रख दें। जिस तरह आप केज में रखेंगे तो कुछ देर के बाद आप देखेंगे कि आपके जितने भी बर्ड्स हैं वो उतर के इनको पी लेंगे पानी को, और इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगे। आपने इनकी टाइमिंग ये है कि आपने सिर्फ़ और सिर्फ इनको 2-3 घंटे के लिए छोड़ना है, सिर्फ 2-3 घंटे पानी रखना है और फिर आपने हटा देना है। इसी तरह आप एक दिन ये रोज़ करें, इंशाल्लाह आपको शाम तक रिज़ल्ट मिल जाएगा। अगर नहीं मिलेगा रिज़ल्ट, फिर भी आपके बर्ड्स थोड़े आपको लग रहे ज़ुकाम है, तो कल फिर इसी तरह करें। और ज़रूरी नहीं है कि जो बीमार है उसी बर्ड्स को दे, आप अपने कॉलोनी में रखें तो कॉलोनी में दे सकते हैं, या अगर आपके पास अलग-अलग केज है तो सबको थोड़ा-थोड़ा 1 लीटर पानी जो बना दिया उसी पानी में सबको तकसीम कर दें, तो आपके बर्ड्स इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। मैं अपने बर्ड्स को देता हूँ, मैं महीने में 1 दफ़ा, अगर वो बीमार हो या ना हो फिर भी मैं उन लोगों को एरिनिक का सिरप पिला देता हूँ। ये तरीका पिलाने का बहुत ही आसान तरीका है। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी और आप लोगों को जिस दोस्त ने मुझे ये क्वेश्चन किया था उनको अच्छी तरह समझ आ गया है। मैं चाहता तो कमेंट्स भी कर सकता था, पर कमेंट्स में ये मसला होता है कि मैं इसको कर दूंगा फिर उसको ये समझ नहीं आएगी कि किस हिसाब से मैं दूं और इनको हुआ किस तरह है, और किस टाइम दूं और कितने दिन तक दूं। चलो मैंने आप लोगों को बता दिया है। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए
और सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपके दिल में जो भी क्वेश्चन है बीमारी के या कोई भी हिस्से के मुताबिक कोई भी मसला है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह आपको बहुत ही जल्द उसकी वीडियो बनाकर दे दूँगा, या आपको कोशिश करूँगा कि वीडियो भी बनाऊँ, कमेंट्स में ना लिखूँ। चलो दोस्तों, ओके, अल्लाह हाफिज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest